النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفيق الهي اپنے مرشد پاک کی برکت سے جمعے کی عشاء کی اس نشست میں ہفتے وار امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کیمیائے سعادت کا درس چل رہا ہے. اس کتاب کا جو چوتھا حصہ ہے اس کا پہلا اصول تھا باب الخلق والنفس، مہلکات کے بارے میں، کہ وہ اخلاق وہ عادات جو انسان کو ہلاکت میں ڈالنے والی ہیں. پھر دوسرا اس کا باب تھا باب الکلام، باب الشہوانیات، اور یہ تیسرا جو اس کا باب ہے جس پر بات چل رہی ہے یہ ہے باب الکلام، جس کا تعلق انسان کی زبان اور اس کی گفتگو سے ہے، جس میں چار چیزیں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی کہ آدمی جو کلام کرتا ہے تو وہ چار قسم کا کلام کرتا ہے. یا تو وہ باتیں ہیں جن میں فقط نقصان ہی نقصان ہے، اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، یا وہ باتیں جن کے کرنے سے نقصان اور نفع دونوں مساوی ہیں، برابر برابر ہیں، تو یہ بھی فائدے کی چیز نہیں ہے کہ ادھر نفع کیا ادھر نقصان کر لیا. اور تیسرا یہ ہے کہ وہ باتیں جو فضول ہوں، نہ نقصان دہ ہوں نہ نفع بخش ہوں، فضول لا یعنی، تو یہ بھی بیکار ہے. جس وقت کو فضول کے اندر ضائع کیا جائے تو اس وقت میں کوئی کارآمد، کوئی مفید، کوئی نفع والا کام کیوں نہ کیا جائے. اور چوتھی چیز وہ باتیں جو مفید ہیں، نفع والی ہیں، اس میں چاہے دنیا کا نفع ہو، دنیا کا حلال اور جائز نفع، اور آخرت کا نفع، وہ کام ضرور کرنا چاہیے. آگے زیادہ بولنے کے جو گناہ ہیں اس کی خرابی کو بیان فرماتے ہیں کہ زبان کا پہلا گناہ کیا ہے، کہ بغیر کسی ضرورت کے کوئی بات کہی جائے، ضرورت نہیں ہے لیکن بات کر رہا ہے، تو بغیر کسی ضرورت کے کوئی بات کہی جائے اور اس کے نہ کہنے میں دنیا اور دین کی کسی چیز کا اندیشہ نہ ہو، نہ کوئی دنیا کا فائدہ، نہ دین کا، نہ کوئی ضرر نہ نقصان، بس بیکار میں بات کر لی، فضول بات کر لی. تو مندرجہ ذیل حدیث کے ماتحت یہ اسلام کی اچھائی کے خلاف کرے گا. اور حدیث کیا ہے؟ من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، یعنی غیر ضروری باتوں کو ترک کر دینا یہ اسلام کی خوبیوں میں داخل ہے، غیر ضروری بات جس کا کوئی فائدہ نہ ہو. اس مثال کو دے کر ہم سمجھاتے ہیں کہ مثلا تم نے کہیں سفر کیا اور اپنے دوستوں میں اس کے ذرا ذرا سے گوشے اور ایک ایک نقطے کو بیان کیا، اب چاہے وہ صحیح ہوں تو بھی بے فائدہ ہے کہ آدمی کہے جی میں سفر پہ گیا تھا، اب دوستوں میں بیٹھ کر میں نے یہ بھی دیکھا، میں نے وہ بھی دیکھا، میں یہاں بھی گیا، میں وہاں بھی گیا، اب وہ سارے نقطے بیان کر رہا ہے تو اس کی ضرورت تو نہیں ہے، ان دوستوں کو کیا فائدہ ہوگا؟ اور جبکہ کوئی آپ سے پوچھ بھی نہیں رہا، اگر کوئی پوچھ رہا ہے تو ایک الگ بات ہے، کوئی معلومات لینا چاہتا ہے تو الگ بات ہے، تو یہ بھی بے فائدہ ہے. اس لیے کہ اس کے کہنے سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا، کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا. اسی طرح بیکار بات دریافت کرنا بھی برا ہے، کہ فضول کا سوال کرنا کسی سے جس کی کوئی ضرورت نہ ہو، تو یہ بھی برا ہے. چاہے ثواب کی باتیں ہی دریافت کرنا ہو، یعنی اگر ضرورت ہے تو دریافت کرنا چاہیے،
लेकिन अगर जरूरत नहीं है तो फिर दरियाफ्त नहीं करना चाहिए। मसलन किसी से दरियाफ्त करो कि तुम्हारा रोजा है और उसका दरहकीकत रोजा नहीं है, और उसने तुमको रोजा बताया तो उसके झूठ में तुम भी शामिल हो जाओगी, उसके झूठ में तुम भी शामिल हो जाओगे। क्यों सवाल किया? बेकार सवाल था, नहीं करना चाहिए था। इसी तरह किसी से सवाल करें, कहां से आ रहे हो, क्या करके आ रहे हो, और मुखातब असल मामला ना बताना चाहे। एक आदमी छुपाना चाहता है, मैं कहां से आ रहा हूं, मैं क्या करके आ रहा हूं, वो नहीं जाहिर करना चाहता। अब इसे सवाल कर लिया तो वो कुछ झूठ बोलेगा अपनी बात को छुपाने के लिए, कहां से आ रहा हूं, क्या करके आ रहा हूं, तो झूठ बोलकर अपनी बात को छुपाएगा तो ये भी उसमें शामिल होगा, क्योंकि झूठ बजात खुद गुनाह है और ये इसका सबब बन गया। बेहतरीन बात वो है जिसमें लगावट का कोई शायबा ही ना हो, ना झूठ का कोई शायबा हो, ना किसी गलत बयानी का शायबा हो। लुकमान हकीम एक साल तक मुतवातर जनाब दाऊद रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में रोजाना हाजिर होते रहे, और हजरत दाऊद को रोजाना जिरा बनाते हुए देखते थे। हजरत दाऊद अलैह सलाम अल्लाह के नबी थे और वो जिरा बनाया करते थे, जिरा बनाकर बेचते थे, लेकिन कभी दरियाफ्त नहीं किया कि आप क्या कर रहे हैं, कभी दरियाफ्त नहीं किया। चुनाचे उन्होंने जिरा मुकम्मल करके एक दिन पहनी और खुद ही फरमाया कि यह जिरा लड़ाई का बेहतरीन लिबास है। जब लुकमान हकीम ने सुना और सोचा कि खामोशी बेहतरीन हिकमत की दलील है, लेकिन लोग इसको नहीं समझते कि अगर आदमी खुद सवाल करे, सामने वाला जवाब ना देना चाहे, या सामने वाला झूठ बोल दे तो गुनाह में शरीक हो गया, और अगर जवाब ना दे तो उसमें भी एक उलझन की बात है। तो इसलिए खामोशी बेहतर है कि अगर सामने वाला मुनासिब समझेगा, खुद बता देगा कि यह काम इस तरह से है। दरअसल इसमें एक हिर्स का मादा शामिल है कि आदमी ख्वामखा दूसरों की बात में मुखिल होना चाहता है, जिसको कहते हैं ना टांग अड़ाना चाहता है, दूसरों की बात में, दूसरों के काम में टांग अड़ाना चाहता है, बिला वजह मशवरे देना चाहता है, अरे ये काम ऐसे नहीं ऐसे कर लेते, बिला वजह कोई पूछ भी नहीं रहा, किसी बीमार के पास चले गए, इलाज में मशवरे देना शुरू कर दिए, किसी का मकान बन रहा है तो तामीरात में मशवरा देना शुरू कर दिया, कोई रिश्ता कर रहा है तो उसे मशवरा देना शुरू कर दिया। अरे भाई, जब आपसे कोई नहीं पूछ रहा आप क्यों मशवरा देते हैं? हां, अगर आपसे कोई मशवरा ले तो फिर बेशक आप मशवरा दे दें जो आपकी समझ में आए अपनी सवाबदीद के मुताबिक। तो आदमी में एक हिर्स का मादा है, ये अंदर की खराबी है हिर्स, कि ख्वामखा दूसरों की बात में मुखिल होना चाहता है कि उसकी खुशी से इजहार अकीदत कर सकूं। लिहाजा इसके लिए आदमी को सोचना चाहिए कि हर आदमी के लिए मौत नजदीक आ रही है, लिहाजा ज्यादा से ज्यादा इबादत में मशगूल रहे ताकि अपने वक्त को जाया ना करे। इन सवालों जवाब से बचने के लिए ये सोचे कि मौत करीब आ रही है, और हकीकत भी यही है कि आदमी का सफर मौत की तरफ है, मौत का सफर इसकी तरफ है, और अगर मौत को याद करें तो बहुत सी हकीकतें खुल जाती हैं कि जिस दुनिया के पीछे लगा हुआ है तो पता चलता है कि इसकी तो कोई हकीकत नहीं है, अपनी हकीकत पता चलती है कि मैं तो फानी हूं। तो मौत को याद करें, मौत का ध्यान कायम करें, और मौत क्या है? मौत जिंदगी के दरवाजे पे दस्तक देती रहती है, इंसान को बेदार करती रहती है, और जब इंसान उस मौत के बारे में सोचता है तो सबसे बड़ी हकीकत यही खुलकर सामने आती है कि मैं कुछ भी नहीं हूं, यानी फानी हूं, और ये दुनिया भी फानी है। तो ये सोचना चाहिए कि आदमी के लिए कि मौत इसके नजदीक आ रही है, और हदीस में भी आता है ना, हदीस पाक का मफहूम है कि
दुनिया सफर करती हुई जा रही है और क़यामत सफर करती हुई आ रही है और अनकरीब इसका मिलाप होने वाला है कि दोनों मुतहर्रिक हैं, दोनों का सफर जारी है। और जब दोनों तरफ से सफर हो तो फासले घट जाते हैं और जल्दी मिलाप हो जाता है। और क़यामत जब आए, लेकिन जिसकी जिंदगी आज खत्म हो गई उसकी तो आज क़यामत कायम हो गई, वो कौन सी क़यामत का इंतजार कर रहा है? तो ये सोचकर कि मौत करीब आ रही है, ज्यादा से ज्यादा इबादत में मशगूल रहे ताकि अपने वक्त को जाया ना करे। ये कायदा तो इल्मी है, इल्मी इल्म के दर्जे में। और अमली इलाज ये होगा कि आदमी मुंह में पत्थर रख ले, जैसे हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उनके बारे में पहले आया कि मुंह में पत्थर रख लिया करते थे ताकि ज्यादा बोलने की नौबत ना आए। हदीस शरीफ में है, एक आदमी जंगे ओहद में शहीद हुआ, लोगों ने देखा कि भूख की वजह से उसके पेट पर पत्थर बंधा हुआ था। उसकी मां ने उसके चेहरे को साफ करके दुआ दी, खुदा तुझको जन्नत मुबारक करे। मां है, चेहरा साफ कर रही है और उसे दुआ दे रही है, खुदा तुझे जन्नत मुबारक करे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुझे क्या खबर? बाहर का दूसरा दरवाजा भी खोल दो। तुझे क्या खबर कि इसने ऐसी चीज में ताजील बरती हो जो उसके काम की ना हो? मकसद ये हुआ कि इस किस्म की चीजों का भी वहां हिसाब किया जाएगा, इस किस्म की चीजों का भी वहां हिसाब किया जाएगा। यानी कोई फजूल बात जबान से निकाली हो, कोई फजूल काम इसने किया हो तो हिसाब होगा। तो कैसे कह सकते हैं कि ये जन्नती है? खुश कलाम आदमी वो है, खुश कलाम आदमी वो है कि जिससे वहां कोई हिसाब ना लिया जाएगा। ये खुश कलाम है कि वहां जिससे कोई हिसाब नहीं होगा। एक दिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठे बैठे हाजरीन से फरमाया कि इस वक्त सामने से एक जन्नती आदमी गुजर रहा है। यानी सामने से कोई साहब गुजरे, आपने फरमाया कि जिसको जन्नती देखना उसको देख लो। कोई सामने से गुजर रहे थे, हाजरीन ने देखा कि हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तशरीफ ला रहे हैं। और ये अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह यहूद के बड़े आलिम थे। और जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए तो यहूद ने तो भेजा था मुकाबला करने के लिए आपसे, और जब आए तो इस्लाम कबूल कर लिया। तो यहूद ने कहा कि हमने तो आपको इसलिए भेजा था कि आप जाके मुकाबला करेंगे। कहा कि जब मैंने उनके चेहरे को देखा तो मेरे दिल ने गवाही दी कि यह चेहरा झूठे का नहीं हो सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो सामने से आ रहे थे कि जिसे जन्नती देखना हो उसको देख लो। लोगों ने देखा कि हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह अन तशरीफ ला रहे हैं। लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद से उनको मुत्तला किया कि भाई हुजूर ने आपके बारे में ये फरमाया है, तो आखिर आपकी ऐसी क्या खूबी है, कौन सी इबादत करते हो, क्या ऐसा काम करते हो कि आपने फरमाया जन्नती जिसको देखना है उसको देख लो? फरमाया कि मुझे जिस चीज से कोई मतलब ना हो, ये काम की बात है, मुझे जिस चीज से कोई मतलब ना हो मैं उसके पीछे कोई तगोदौ नहीं करता। पहली बात, जिस चीज से मतलब ना हो उसके पीछे कोई तगोदौ नहीं करता। वही बात जो पहले आई कि लोगों के काम में मुदाखलत ना करे, लोगों के कामों में टांगे ना अड़ाए, मुखिल ना हो। तो जिस चीज से कोई मतलब ना हो मैं उसके पीछे कोई तगोदौ नहीं करता। और दूसरे फरमाया कि मैं लोगों का बदख्वाह नहीं हूं, बदख्वाह नहीं हूं, यानी अल्लाह की सब मखलूक से अपने दिल को साफ रखता हूं। मेरे दिल में किसी के लिए कीना नहीं, बोझ नहीं, अदावत नहीं, नफरत नहीं, सबसे दिल साफ है। और ईमान वाले बंदे का दिल ऐसे ही साफ होना चाहिए,
किसी से कोई अदावत ना हो, बोझ ना हो, कीना दिल के अंदर ना हो, दिल साफ हो। अगर एक बात एक ही जुमले में कही जा सकती है, एक बात एक जुमले में कही जा सकती है, तो उसको तूल देना यह भी फजूल है कि जितनी जरूरत है उतनी बात करो। अब उसके लिए कोई लंबी चौड़ी तमहीद की जरूरत नहीं है, एक बात को बताने के लिए 10 बातें मिलाने की जरूरत नहीं है, यह भी फजूल है और वो बाइसे वबाल है। जो फजूल है वो बाइसे वबाल है। एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाज बातें इतनी छोटी होती हैं कि उनके जवाब से मेरी प्यास बुझती है, और बाज तल्ख बातें ऐसी हैं कि उनका कोई जवाब नहीं देता। यानी छोटी बातें इतनी काम की होती हैं उससे प्यास बुझ जाती है, अंदर की तलब भर जाती है, और बाज बातें इतनी तल्ख होती हैं कि उसका जवाब देना भी पसंद नहीं करता। मतरफ बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि कोशिश करो कि हर बात में खुदा का नाम लो, जैसा कि जानवरों से कभी कभी कह देते हैं, तो इस तरह ज्यादा बोलना भी गुनाह है। यानी जो जानवर जो पालने वाले होते हैं, कभी जानवरों के बारे में उल्टी सीधी बात कर देते हैं, कभी जानवरों को गालियां निकाल देते हैं, तो यह भी गुनाह की बात है, जानवर को भी बुरा नहीं कहना चाहिए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जबान दराजी से ज्यादा बुरी चीज आदमी के लिए कोई नहीं है, जबान दराजी से ज्यादा बुरी चीज आदमी के लिए कोई नहीं है। हम लोग दिन भर जो कुछ करते हैं और कहते हैं वो सब हिसाब में लिखा जाता है। ऐसे नहीं है, नसीह मनसिया नहीं हो रहा, कि भूली बसरी बातें नहीं है, लिखा जा रहा है, सोच कर बोलना चाहिए। अगर कहीं फरिश्ते हमसे इस हिसाब किताब की उजरत लेने लगते कि जो फरिश्ते लिखने पर लगे हुए हैं और हमारी जबान चर चर चल रही है, तो फरिश्ते इसकी उजरत लेने लगते तो हम फजूल बातें ही ना करते, फीस लग जाती बोलने पर। तो आदमी बड़ा सोचकर बोलता कि अगर जबान से बोलूंगा तो फीस देनी पड़ेगी, चार्जेस। जैसे मोबाइल पर अगर कॉल महंगी हो, मोबाइल की कॉल, तो आदमी कितना कम बोलता है। और बाजे लोग तो ऐसी बात करते हैं कि अपनी बात की ठकाठक अपनी बात की और कॉल काट दी बस। अरे भाई सामने वाले की भी तो सुन लो, नहीं चूंकि मीटर चल रहा है, बस अपनी बात कह के बंद कर दी। तो अगर बोलने पर फीस लग जाती, उजरत लग जाती कि फरिश्ते लिख रहे हैं ना दाएं बाएं बैठे हुए, इनकी कोई उजरत है, उजरत दो, तो आदमी कभी फजूल बातें ना करता। लिहाजा इसको सोचो और कम बोलो कि अगर उजरत लग जाती, फीस लग जाती, तो क्या मैं इस तरह बातें करता, चर चर जबान को चलाता रहता। दूसरी मुसीबत यह है, इंसान बातिल और गुनाहों की बातें करे, यह भी मुसीबत की बात है। बातिल बातें करे, बेहुदा बातिल, और गुनाहों की बातें करे, यह भी इसके लिए बड़ी मुसीबत की बात है। कभी इंसान दोस्तों में बैठा है, हंसी मजाक में लगा हुआ है, अब उस हंसी मजाक में बहुत सी बातिल बातें, गुनाहों की बातें, शहवानियत की बातें, नफसानियत की बातें करता चला जाता है, एहसास ही नहीं होता कि मैं क्या बोल रहा हूं। बातिल गुफ्तगू यह है कि इंसान बदआदत हो, बदआदत। जब बुरी आदतें होंगी तो बात गुफ्तगू भी बुरी होगी। और गुनाह यह है कि फिस्को फजूर की बातें करे और सुने, या लड़ाई झगड़ों के किस्से बयान करे, या ऐसी बातें करे कि जिनको सुनकर हंसी आए। ये तमाम बातें पहले गुनाह की तरह ही हैं। हदीस में है, बाज आदमी ऐसी बातें करने में बहादुर होता है जो उसको दोजख के रास्ते पर लगा देती है, ऐसी बातें जो दोजख के रास्ते पर लगा देती है। और बाज आदमी नेक बातें इंतहाई खंदा पेशानी से कहता है जो उसको जन्नत का रास्ता दिखा देती है।
अब ये इंसान के इख्तियार में है कौन सा रास्ता इख्तियार करता है। दोनों रास्ते खुले हुए हैं, जन्नत का रास्ता भी खुला है, दोजख का रास्ता भी खुला है। और जन्नत और दोजख में जाने का मदार इसकी जबान पर है कि जबान का इस्तेमाल कैसा करता है। और तीसरी आफत यह है कि आदमी बात बात में झगड़ा करे, झगड़ालू हो, बात बात में झगड़ा करे, किसी से ना बने, जहां बैठे झगड़ा, जहां उठे बैठे झगड़ा, बात बात पर झगड़ा करे। बाद आदमियों में हर बात की मुखालिफत का मादा पैदा हो जाता है, यानी अंदर एक जिद और एक इनाद होती है। कोई सही बात भी करे कबूल नहीं करनी, बस बात की मुखालफत करनी है, हर बात में मुखालफत करनी है। बाद औरतों के अंदर ये मादा होता है कि सही बात को भी कबूल नहीं करना, बस मुखालफत करनी है, घर में फसाद हो जाता है, घर नहीं चलते। तो हर बात की मुखालिफत का मादा पैदा हो जाता है, ये नादानी की दलील है, अकलमंदी की दलील नहीं है, नादानी की दलील है। इसलिए कि वो ढके छुपे अल्फाज में दूसरे को जाहिल समझता है और अपने को लायक समझता है, दूसरे को जाहिल समझता है। उसकी ये बात दो सिफाते मजमूमा की बुनियाद पर होती है, बुरी आदतों की, दो बुरी आदतों की बुनियाद पर होती है, एक तकब्बुर और एक दरिंदगी। दरिंदगी क्योंकि इंसानियत होती तो कुछ सूझबूझ भी होती, अब तो हैवान बना हुआ है कि सुनता ही नहीं, बस लड़ाई झगड़े पर आमादा है, बात बात पर झगड़ा, बात बात पर फसाद। तो इंसानियत तो ना हुई, तो दरिंदगी है, हैवानगी है। और एक तकब्बुर और बड़ाई कि जो सारी खराबियों की जड़ है, तकब्बुर और बड़ाई। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो आदमी खुसूमत और मुखालिफत से परहेज करता है उसके लिए जन्नत में एक घर बनता है, और जो आदमी अच्छी बात कहने से भी एहतियात बरतता है, अच्छी बात कहने में भी एहतियात यानी मोहताद होता है, अच्छी बात कहने में भी, उसको फिरदौस आला में जगह मिलती है, फिरदौस आला, आला दर्जे की जन्नत में जगह मिलती है। उसके सवाब की वजह यह है कि मुहाल और झूठ बातों पर सब्र करना मुश्किल है, और ये खामोश है, सब्र कर रहा है, लिहाजा इसको यह दर्जा इनायत हुआ है, सब्र की बिना पर इनायत हुआ है। और ईमान की तकमील उसी वक्त होती है जबकि आदमी दूसरों की गलत बातों की भी मुखालिफत तर्क कर दे, मुखालफत में झगड़ा है, फसाद है, इसलिए मुखालफत से अपने आप को बचाए। कहीं कोई बात कहने की नरमी से कोई बात कह दे, समझाने की, समझ जाए तो ठीक है, न समझे उसके हाल पे छोड़ दे, लेकिन किसी की मुखालिफत ना करे। ये मुखालिफीन सिर्फ मजहबी ही नहीं बल्कि हर बात में कोई मुखालिफत नहीं होना चाहिए, यानी आम दुनिया के मामलात में कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, किसी की मुखालफत नहीं होनी चाहिए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, किसी की बात की मुखालिफत का कफारा दो रकत नमाज से अदा होता है कि फिर दो रकत नमाज पढ़े, उसका कफारा अदा करे अगर किसी की मुखालिफत की है। इस गुनाह के अलावा दूसरों की बातों की मुखालिफत से उसको रंज पहुंचता है, और रंज पहुंचाना बुरा है कि जब मुखालफत करेगा तो दूसरे को रंज पहुंचेगा, और रंज पहुंचाना ये बुरा है, लिहाजा बेहतर है कि खामोश रहे, खामोशी बेहतर है। मजहबी मुखालफतें भी जंगो जदल ही की मिसल होती हैं, मजहबी मुखालफतें यानी गिरोहबंदी का शिकार होना, ये फलां, वो बरेलवी, वो देवबंदी, वो अहले हदीस, इस तरह की, वो शिया, वो सुन्नी, ये मुखालफतें मजहबी मुखालफतें, इससे इंसान के अंदर तशद्दुद आता है, शिद्दत आती है। तो मजहबी मुखालफतें भी जंगो जदल ही की मिसल होती हैं। इसलिए हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि अपना मसलक छोड़ो मत और दूसरे का मसलक छेड़ो मत, बस अपने काम से काम रखो। हां अगर महज नसीहतन और वो भी तन्हाई में अगर मुखातब की तरफ से मान जाने की उम्मीद हो तो कोई हर्ज नहीं, यानी किसी को नसीहत के लिए बात करे तो मजमे आम में पकड़ के नसीहत ना करे, सड़क पे पकड़ के नसीहत ना करे, क्योंकि उसकी
इज्जत नफ्स पामाल होगी, चार आदमी सुनेंगे, उसे अपनी जिल्लत महसूस होगी, और जब जिल्लत महसूस होगी तो और जिद्दा जिद्दी में उस बुराई पे जम जाएगा, डट जाएगा, हम उसका सबब बन जाएंगे। तो बेहतर तरीका यह है कि कहीं तन्हाई में बैठकर बात करें, तन्हाई में समझाए कि भाई देखो ये जो आदत है ये आदत सही नहीं है, इस आदत को छोड़ दो। तुम तन्हाई में समझाना चाहिए, लेकिन कब? जबकि ये उम्मीद हो कि ये मान जाएगा, मान जाने की भी उम्मीद हो। और अगर ये बात हो कि ये और ज्यादा मुखालिफ हो जाएगा, और ज्यादा फसाद होगा, फितना होगा, तो फिर खामोश रहना बेहतर है, फिर उसको नसीहत भी ना करे, क्योंकि वो नसीहत लेने का अहल नहीं है। नसीहत उसे की जाए जो नसीहत को मानने का अहल हो, और जो नसीहत मानने का अहल नहीं है, उसको लेने का अहल नहीं है, तो फिर वहां पर खामोशी बेहतर है, आदमी खामोश रहे। सोच समझ कर बोलना चाहिए कि कहां नसीहत कारगर होगी। आज लोगों की आदत है जिसको देखो नसीहत करना शुरू कर दी। अरे भाई, आपके दिल में चाहे खैरख्वाही है, लेकिन कभी आपकी वो नसीहत दूसरे के लिए और ज्यादा बिगाड़ का सबब बन जाती है। और फिर बार बार नहीं कहना चाहिए, बार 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 औलाद को भी नहीं कहना चाहिए, औलाद को भी चिड़ हो जाती है। मिजाज को देखकर बात करनी चाहिए कि जी अच्छा हुआ है तो अब्बा तो बार बार ही कहते रहते हैं, क्या हो गया बड़े मियां को। फिर औलाद कभी मुंह को भी आ जाती है कि इनका दिमाग चल गया, ये बार बार ही बात कर रहा, रट्टा लगा लिया बात का। तो कभी बात का रट्टा नहीं लगाना चाहिए, सोच समझ के बोलना चाहिए। यानी इंसान को नफ्सियात को पहचानना चाहिए कि इंसान की नफ्सियात क्या है, और नफ्सियात को पहचान कर कलाम करना चाहिए। यह नहीं कि सबको एक लकड़ी से हाँकना शुरू कर दिया, बस मेरी सुनी जाए, मेरी मानी जाए, नहीं, बहुत सोच समझ कर। तो हाँ, महज नसीहतन, और वो भी तन्हाई में, मजमे में नहीं, तन्हाई में। और आसान सा तरीका यह है कि पहले उससे दोस्ती लगा लो, उससे बेतकल्लुफी पैदा कर लो, अपना एक एतमाद कायम कर लो। जब बेतकल्लुफी होगी, मोहब्बत होगी, अब उस मोहब्बत में जो कहोगे मान जाएगा। लेकिन पकड़ के नसीहत शुरू कर दी, डंडे के जोर पे मनवाना चाहा, और ज्यादा बुराई पे जम जाएगा, खराबी पे जम जाएगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, कौम जदल में पड़कर गुमराही में पड़ जाती है। जदल लड़ाई, झगड़ा, जब इसके अंदर आदमी पड़ता है तो गुमराही के अंदर पड़ जाता है। हजरत लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत की, उलमा के साथ मुनाजरा और मुबाहिसा न करना, उलमा के साथ मुनाजरा और मुबाहिसा न करना, वरना वो तेरे दुश्मन हो जाएंगे। बुरी बातों और गुनाहों को देखकर खामोशी के साथ जब्त करना, यह सब्र की दलील है, और सब्र करना मुजाहिदे की मंजिलत रखता है। सब्र करना मुजाहिदे की मंजिलत रखता है। जब हजरत दाऊद ताई ने गोशा नशीनी इख्तियार की, तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने दरियाफ्त किया कि बाहर क्यों नहीं निकलते। तो कहा कि मुजाहिदे के जरिए मुबाहिसे से बचना चाहता हूं, मुजाहिदे के जरिए मुबाहिसे से बचना चाहता हूं, बाहर निकलूंगा तो बहस मुबाहिसा होगा। तो अंदर बैठना एक मुजाहिदा है, इंसान का तो नफ्स चाहता है ना कि बातें करे, उसे मजा आता है, लज्जत आती है। तो मुजाहिदे के जरिए मुबाहिसे से बचना चाहता हूं। मुनाजरे में अगर जाओ तो सुनते रहो मगर खामोश रहो। वो फरमाते हैं कि मैंने इस बात पर जब अमल किया तो बहुत सख्त नजर आया, अगर किसी जगह मजहबी तासुब फैला हुआ हो और वहां के सरबर आवरदा लोग अपने वकार की खातिर मुनाजरे और मुबाहिसे को सही करार दे दें, तो उसके दिल में हिर्स व हवा मुसल्लत हो जाती है, और फिर सब्र करना मुहाल हो जाता है, क्योंकि नफ्स को लज्जत मिलने लगती है। बहस मुबाहिसे में, मुनाजरे में नफ्स को लज्जत मिलने लगती है। हजरत मालिक बिन अनस रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि जदल की तमाम बुजुर्गान दीन ने मुखालिफत की है, लड़ाई की, जदल की, और इसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं।
اگر کوئی آدمی گمراہ ہوا ہے تو احادیث اور قرآن کے ذریعے اس کو سمجھا دیا جائے، فضولیات سے سب نے پرہیز کیا ہے، دلیل کے ساتھ سمجھایا جائے، تنہائی میں سمجھایا جائے، نرمی کے ساتھ سمجھایا جائے، سخت برتاؤ نہ کیا جائے۔ چوتھی تکلیف بیکار باتیں بنانے میں یہ ہے کہ عدالت میں مال دنیا کے متعلق کوئی مقدمہ پیش ہو سکے، یہ بھی بڑی سخت مصیبت ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو بے علم آدمی کسی سے مقدمہ لڑنا اور جھگڑا کرتا ہے، مقدمہ لڑتا ہے یا جھگڑا کرتا ہے، اس سے خداوند عالم اس وقت تک ناراض رہتا ہے جب تک کہ وہ خاموش نہ ہو جائے۔ دین کی مروت اور آرام کی بھی یہ چیزیں کم کر دیتی ہیں، یعنی دین کی مروت کو، دین کی جو ایک لذت حلاوت ہے تو اس کو بھی یہ چیزیں کم کر دیتی ہیں۔ جب آدمی جھگڑے میں پڑتا ہے، جدل میں، ہر وقت کی تلخی کے اندر، ہر وقت کی بک بک کے اندر لگتا ہے، خاموش رہنا بہتر ہے، خاموشی کے اندر نجات ہے۔ روایت ہے کہ کسی بزرگ آدمی نے مال دنیا کے لیے آج تک کبھی مقدمے بازی نہیں کی، دنیا کے مال کے لیے، کیونکہ مقدمے بازی میں صرف باتیں بنانا ہی کامیابی کی کنجی ہے، کہ اس مقدمے کو جیتنے کے لیے بہت باتیں کرنی پڑیں گی، اور نیک لوگ فضول گوئی سے پرہیز کرتے ہیں۔ اگر کوئی بات مجبوراً آ بھی جائے تو بالکل صحیح صحیح بات کہہ دے اور دوسرے کو اپنے جھوٹ سے رنج پہنچانے کی کوشش نہ کرے۔ اگر کہیں گواہی دینی پڑے تو سچ سچ گواہی دے دے۔ ہندوستان کا کاندھلے کا واقعہ ہے کہ وہاں پر مسلمانوں اور ہندوؤں میں کسی زمین پر جھگڑا ہو گیا۔ مسلمان کہتے ہیں کہ ہماری زمین ہے، ہم مسجد بنائیں گے۔ ہندو کہتے ہیں کہ ہماری زمین ہے، ہم مسجد مندر بنائیں گے۔ اب جھگڑا انگریز کی عدالت میں چلا گیا۔ اب انگریز پریشان ہے کہ کیا فیصلہ کریں، اگر فیصلہ کرتا تو ہنگامے ہو جاتے ہیں، کیا فیصلہ کریں۔ تو ہندوؤں نے کہا کہ مسلمانوں کے ایک عالم ہیں، مفتی الہی بخش صاحب رحمۃ اللہ علیہ، تو یہ مسلمانوں کے بڑے عالم ہیں، بڑے مفتی ہیں، آپ ان کو بلا لیں اور یہ جو گواہی دے ان کی گواہی پر عمل کر لیں۔ اگر یہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کی زمین ہے تو بے شک مسلمان لے لیں، اس پہ مسجد بنا لیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جب مفتی الہی بخش صاحب کو بلایا گیا تو مسلمان تو بڑے خوش ہوئے، مسلمانوں نے کہا کہ یہ تو ہمارے لیے گواہی دیں گے۔ جب وہ عدالت میں پہنچے، انگریز کی عدالت تھی، انہوں نے وہاں پر جا کر گواہی دی کہ زمین ہندوؤں کی ہے اور ہندوؤں کو اختیار ہے کہ اس زمین پہ مندر بنائیں جو چاہے کریں، ان کے اختیار ہے، مسلمانوں کی مسجد نہیں۔ عدالت میں کھڑے ہو کر سچ بول دیا۔ انگریز نے فیصلہ لکھا، ہندوؤں کے حق میں فیصلہ ہو گیا، لیکن اس نے فیصلے میں ایک عجیب بات یہ لکھی، اس نے کہا کہ اس مقدمے میں مسلمان تو ہار گئے لیکن اسلام جیت گیا، کہ مسلمانوں کے ایک عالم نے بھری عدالت میں کھڑے ہو کر سچ بولا، تو مسلمان ہار گئے لیکن اسلام جیت گیا۔ اور پھر اس کا اتنا اثر ہوا ہے سچائی کا، سچ بولنے کا، ہندوؤں کے اوپر ایسا اثر ہوا، انہوں نے کہا ارے بھائی یہ تو بڑی حق پرستی کی بات ہے کہ عدالت میں کھڑے ہو کر اور اپنے لوگوں کی بھی پرواہ نہیں کی، سچ بولا، حق گوئی سے کام لیا۔ انہوں نے کہا جی ہم مسلمان ہوتے ہیں، ہندو مسلمان ہو گئے، اور کہا کہ اب اس زمین پر ہم مسجد بنائیں گے۔ تو سچائی کی یہ برکت ہوئی کہ اس زمین پر وہ ہندو بھی مسلمان ہوئے اور ہندوؤں نے اس پہ مسجد بنائی۔ تو وہی بات جو یہاں پر فرما رہے ہیں کہ اگر بات مجبوراً آ بھی جائے تو بات بالکل صحیح صحیح کہہ دے، دوسرے کو اپنی جھوٹ سے رنج پہنچانے کی کوشش نہ کرے۔ سخت کلامی اور جھوٹ دین کو ہلاک کرنے والی چیزیں ہیں، سخت کلامی اور جھوٹ دین کو ہلاک کرنے والی چیزیں ہیں۔ تو یہ باب الکلام پر جو ہے وہ بات چل رہی ہے کہ اس انسان کا جو کلام ہے اس کی کیا کیا مصیبتیں ہیں، کیا کیا آفتیں ہیں، جس میں سے چار آفتیں یہ بیان ہوئی۔
बाकी इसके बाद इंशाल्लाह आइंदा जो मैं अर्ज की जाएगी, अल्लाह ताला हमें हिफ्ज़े लिसान की और तखलील कलाम की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نستعينك على طاعتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر اللهم أعنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطينا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرغنا وارغ عنا وأرغنا وارغ عنا اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين برحمتك يا رحمة